Hello students, my name is Hita Lodia from JMP English Medium School. Kids, we completed our assignment book, right? In today's session, I am going to start semester 2's book, right? In Sem 2 book, first chapter is Air and Water. This chapter is quite interesting and little bit hard. So, please give concentration over here, okay? So, firstly, I want to introduce you vocabulary words and meaning of this chapter, right? So, let's begin vocabulary words first. We are going to pronunciate 5 times vocabulary words, okay? Number 1, nitrogen. N-I-T-R-O-G-E-N, nitrogen. N-I-T-R-O-G-E-N, nitrogen. N-I-T-R-O-G-E-N, nitrogen. N-I-T-R-O-G-E-N, nitrogen. N-I-T-R-O-G-E-N, nitrogen. Kids, nitrogen is a type of a gas, right? वो एक टाइप का गैस होता है जो अपने डिफरेंट डिफरेंट यूजेस में उसका यूज करते हैं. नंबर 2, हीलियम. H-E-L-I-U-M, हीलियम. H-E-L-I-U-M, helium. H-E-L-I-U-M, helium. H-E-L-I-U-M, helium. H-E-L-I-U-M, helium. Kids, helium is also one type of a gas. Now, number 3, atmosphere. A-T-M-O-S-P-H-E-R-E, atmosphere. A-T-M-O-S-P-H-E-R-E, atmosphere. A-T-M-O-S-P-H-E-R-E, atmosphere. A-T-M-O-S-P-H-E-R-E, atmosphere. A-T-M-O-S-P-H-E-R-E, atmosphere. Kids, atmosphere मतलब वातावरण, right? पता है हम बोलते हैं आज का atmosphere बहुत ही अच्छा है. आज का एटमोसफियर सनी है. आज का एटमोसफियर बहुत ही रेनी है. आज का एटमोसफियर बहुत ही कोल्ड है, राइट? तो ये एटमोसफियर होता है, राइट? नाउ नंबर 4, इम्प्योरिटीज. आई एम पी यू आर आई टी आई ई एस, इम्प्योरिटीज. आई एम पी यू आर आई टी आई ई एस, इम्प्योरिटीज. I M P U R I T I E S, impurities. I M P U R I T I E S, impurities. I M P U R I T I E S, impurities. Impurities मतलब कोई भी गंदगी, मतलब कोई भी कचरा जो होता है उसको हम क्या बोलेंगे? Impurities. If suppose water है, water में mud है, dust है, twigs है, कोई भी leaves है, तो वो क्या है कि वॉटर में वो इम्प्योरिटीज ऐड हो गई है, राइट? तो उसको निकालना पड़ेगा. तो हम उसको फिल्ट्रेशन से भी निकाल सकते हैं. सरसों में एलम डाल के भी हम उसको निकाल सकते हैं. देयर आर सो मेनी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ प्रोसेसेस टू टेक आउट इम्प्योरिटीज फ्रॉम वॉटर. क्लियर? नाउ नेक्स्ट नंबर 5, सेडिमेंटेशन. S-E-D-I-M-E-N-T-A-T-I-O-N, sedimentation. S-E-D-I-M-E-N-T-A-T-I-O-N, sedimentation. S-E-D-I-M-E-N-T-A-T-I-O-N, sedimentation. S-E-D-I-M-E-N-T-A-T-I-O-N, sedimentation. S-E-D-I-M-E-N-T-A-T-I-O-N, sedimentation. Sedimentation, kids, sedimentation is a type of a process which insoluble impurities in a liquid settle down at the bottom. The impurities that settle down are called sediments. अब घर पे ना kids एक experiment करोगे. आप एक bottle लेना, उसमें water डाल देना और थोड़ी सी कोई भी soil है वो डाल देना. फिर उसको bottle को बंद करके एकदम से mix up कर देना. तो पूरा का पूरा जो वॉटर है ना, वो इट इज गोइंग टू फुल ऑफ डस्ट. वो किससे भर जाएगा? डस्ट से भर जाएगा, राइट?
फिर आफ्टर 2-3 आवर्स आप देख लेना वो जो डस्ट है ऊपर क्लियर वाटर हो जाएगा, ये जो सारा का सारा डस्ट जो होता है ना इम्प्योरिटीज वो नीचे सेटल हो जाएगी, मतलब वो नीचे बैठ जाएगी, उसको हिलाना नहीं है, उसको 3 आवर्स तक एक प्लेस पर ही रख देना है। तो वो क्या बच जाता है नीचे बैठा हुआ, वो सेडिमेंटेशन, व्हाट वी आर गोइंग टू कॉल इट एज अ सेडिमेंटेशन। इफ यू रिमेंबर किड्स वी हैव डन दिस एक्सपेरिमेंट इन ग्रेड 4, हमने ये एक्सपेरिमेंट किया था ग्रेड 4 में, डू यू रिमेंबर, याद कर लेना। ओके नाउ नेक्स्ट नंबर 6 डिकेंटेशन, DECANTATION डिकेंटेशन, DECANTATION डिकेंटेशन, DECANTATION डिकेंटेशन, DECANTATION डिकेंटेशन, DECANTATION decantation. Now what is decantation kids? The process of removing the clear water after the sediment settled down is called decantation. मतलब कि वो जो sediments नीचे कचरा बैठ गया होता है impurities जिसे हम sedimentation बोलते हैं, उनमें से जो ऊपर clear water है उसको अलग करना, उसको नीचे का कोई भी कचरे को हिलाए बिना ऊपर के water को उसे अलग करना, that process is called decantation. उस वाली प्रोसेस को क्या बोलेंगे decantation. Don't get confused between sedimentation and decantation. आप लोगों को sedimentation और decantation में confused होना नहीं है. Sedimentation मतलब कोई भी कचरा होता है जो पानी में नीचे बैठ जाता है उसको क्या बोलते हैं sedimentation. भी sedimentation को हिलाए बिना ऊपर से clear water को उसमें से अलग करना तो उसको क्या बोलते हैं decantation. Now number 8 distillation, DISTILLATION distillation, DISTILLATION distillation, DISTILLATION distillation, DISTILLATION distillation, DISTILLATION distillation, DISTILLATION distillation. Now kids, what is distillation? Removing soluble impurities is more difficult than removing insoluble impurities. More soluble impurities can be separated using two process, evaporation and distillation. मतलब soluble impurities है ना उसको थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है उसको निकालना, इनसॉल्युबल इम्प्योरिटीज होती है ना वो इजीली निकल जाती है, तो जब इनसॉल्युबल निकल जाती है तो सॉल्युबल को भी निकालना पड़ता है इम्प्योरिटीज को, तो जो सॉल्युबल हो जाती है वो दो प्रोसेस से ही निकलती है, या तो फिर इवेपोरेशन प्रोसेस से या तो फिर डिस्टिलेशन प्रोसेस से. नाउ व्हाट इज सॉल्युबल एंड इनसॉल्युबल इम्प्योरिटीज, सोल्यूबल इम्प्योरिटीज मतलब कि पानी में वो इजीली डाइल्यूट हो जाती है, गल जाती है, तो वो कौन सी इम्प्योरिटीज हो गई सोल्यूबल इम्प्योरिटीज, राइट, तो उसको निकालना तो डिफिकल्ट हो जाएगा ना, और इनसोल्यूबल इम्प्योरिटीज ऐसी इम्प्योरिटीज होती है जो पानी में डाइल्यूट होती नहीं है, मतलब कि वो कोई भी कचरा है तो वो इजिली निकल जाता है, राइट, तो जो इनसोल्यूबल इम्प्योरिटीज है उसको निकालने के लिए वी आर सपोज टू यूज टू टाइप्स ऑफ प्रोसेस, evaporation either distillation process. Clear? Now next number 9 chlorination, CHLORINATION chlorination, CHLORINATION chlorination, CHLORINATION chlorination, CHLORINATION chlorination, CHLORINATION chlorination. Now guess what is chlorination? The process of adding chlorine in water to kill germs is called chlorination. कोई भी water है उसमें से हमें germs को kill करना है, मतलब germs को मारना है, तो what we are supposed to have? We need to add chlorine in that water, right? So it is going to kill all the germs, वो सारे के सारे germs को
कील करने में हेल्प करता है। मोस्टली कोई भी स्विमिंग करता है उसको पता है कि पानी में क्लोरीन रहता है, बिकॉज स्विमिंग में बहुत सारे लोग आते हैं डिफरेंट डिफरेंट जगह से, किसी को कोई भी डिजीज होती है, उसके कोई भी एटमोसफियर में जर्म्स होते हैं, तो वो सारी की सारी चीजें जब पानी में मिक्सअप होती है तो बहुत सारे जर्म्स हो जाते हैं, तो उसको क्लीन करने के लिए मोस्टली हम क्लोरीन का ऐड करते हैं। क्लियर? नाउ नेक्स्ट नंबर 10, स्क्रीनिंग, SCREENING, स्क्रीनिंग, SCREENING, स्क्रीनिंग, SCREENING, स्क्रीनिंग, SCREENING, स्क्रीनिंग, SCREENING, स्क्रीनिंग। नाउ किड्स, व्हाट इज स्क्रीनिंग? तो कि वाटर इज टेकन फ्रॉम द लेक और पॉन्ड, मतलब कोई भी वाटर जो है लेक और पॉन्ड में से हम उसको यूज करने के लिए लेने वाले होते हैं, तो दीज वाटर में है वुड, डेड एनिमल्स एंड प्लांट्स, तो वो पानी तो कैसा होता है, उसमें वुड भी हो सकता है, उसमें डेड प्लांट्स डेड एनिमल्स भी हो सकते हैं, राइट? तो इट इज रन थ्रू लार्ज फिल्टर्स टू रिमूव द लार्ज इम्प्योरिटीज, तो उसके थ्रू एक लार्ज फिल्टर स्क्रीन होता है जिसके थ्रू ये सारी की सारी इम्प्योरिटीज हम उसको निकाल सकते हैं, राइट? तो जो लार्ज फिल्टर होता है उसको हम क्या बोलेंगे, स्क्रीनिंग। तो वो स्क्रीनिंग प्रोसेस से सारी की सारी इम्प्योरिटीज जो होती है वो इजीली निकल जाएगी। क्लियर? नाउ नंबर 11, सॉल्यूबल, SOLUBLE, सॉल्यूबल, SOLUBLE, सॉल्यूबल, SOLUBLE, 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 soluble। मैंने बोला ना कि कोई भी चीज अगर पानी में डाइल्यूट हो जाती है मतलब उसको क्या बोलेंगे, सॉल्यूबल। अगर कोई भी चीज पानी में डाइल्यूट नहीं होती है तो उसको क्या बोलेंगे, इनसॉल्यूबल। क्या है कि जो एग्जांपल्स ऑफ सॉल्यूबल एंड इनसॉल्यूबल, सॉल्यूबल के एग्जांपल्स है सॉल्ट, सुगर, राइट? इनसॉल्यूबल के एग्जांपल्स है सैंड, पेबल्स, राइट? ये सारी की सारी चीजें है वो इनसॉल्यूबल। क्लियर? नाउ नेक्स्ट ओजोन, OZONE, ओजोन, OZONE, ओजोन, OZONE, ओजोन, OZONE, ओजोन, OZONE, ओजोन। किस समय पता है, ओजोन इज अ टाइप ऑफ अ लेयर व्हिच इज प्रेजेंट इन आवर एटमॉस्फेयर। ओजोन एक लेयर है जो हमारे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है। ओजोन इज वेरी गुड फॉर आवर हेल्थ, बट नाउअडेज ड्यू टू सो मच ऑफ ये सारे के सारे पॉल्यूशन की वजह से ओजोन लेयर में एक डार्क होल होता जा रहा है जो कि एटमॉस्फेयर को खराब कर देगा। मतलब कि ओजोन लेयर जो होता है वो प्रोटेक्शन देता है, ये जो हमें सन दिखता है ना उसके यूवी रेज होते हैं, अल्ट्रा वायोलेट रेज होते हैं, जो हमारे बॉडी के लिए बहुत ही हार्मफुल होते हैं। डायरेक्टली हमारे हाथ के ऊपर कॉन्टिन्यूसली पड़ेगा तो हमें स्किन डिसीज हो जाएगी, स्किन कैंसर हो सकता है, मतलब कि यूवी रेज इज टू मच हार्मफुल फॉर अस। बट ये जो ओजोन लेयर है ना वो हमें यूवी रेज से प्रोटेक्शन देता है। क्या देता है? प्रोटेक्शन देता है। अगर धीरे धीरे ओजोन लेयर कम हो जाएगा तो क्या होगा, हमें प्रोटेक्शन मिलेगी नहीं, तो हमें क्या करना है, पॉल्यूशन कम करना है ताकि हमें ओजोन लेयर अच्छी तरह से मिलता रहे। क्लियर? नाउ नेक्स्ट नंबर 13, कंपोजिशन, COMPOSITION, कंपोजिशन, COMPOSITION, कंपोजिशन, COMPOSITION, कंपोजिशन, COMPOSITION, कंपोजिशन, COMPOSITION, कंपोजिशन। वो आपको इसी चैप्टर में कंपोजिशन के बारे में मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी। नाउ नंबर 14, स्पेसक्राफ्ट्स, SPACECRAFTS, स्पेसक्राफ्ट्स, SPACECRAFTS, स्पेसक्राफ्ट्स, SPACECRAFTS, स्पेसक्राफ्ट्स, SPACECRAFTS,
SPACECRAFTS स्पेसक्राफ्ट। आपको पता है ना स्पेसक्राफ्ट किसे कहते हैं? सबको पता होता है स्पेसक्राफ्ट किसे, जो स्पेस में जाता है उसको क्या बोलते हैं? स्पेसक्राफ्ट, राइट। नाउ लास्ट वन, नंबर 15, पोंड, POND, पोंड, POND, पोंड, POND, पोंड, POND, पोंड, POND, पोंड। व्हाट इज पोंड? कोई भी एक प्लेस होती है जिसमें वाटर जमा रहता है, बहुत ही थोड़ा सा डेप्थ में होता है और पर्टिकुलर फिक्स प्लेस पे ही वो रहता है, उसको क्या बोलेंगे? पोंड। छोटा जैसा ही होता है, छोटा तड़ाव जैसा ही होता है। क्लियर किड्स? सो हियर वी कंप्लीटेड आवर वोकैबुलरी वर्ड्स। नाउ लेट्स प्रोनंसिएट इट वंस अगेन, ओके? नंबर 1, नाइट्रोजन। नंबर 2, हीलियम। नंबर 3, एटमॉस्फेयर। नंबर 4, इंप्योरिटीज। नंबर 5, सेडिमेंटेशन। नंबर 6, डिकेंटेशन। नंबर 7, इवापोरेशन। नंबर 8, डिस्टिलेशन। नंबर 9, क्लोरीनेशन। नंबर 10, स्क्रीनिंग। नंबर 11, सॉल्युबल। नंबर 10, ओजोन। नंबर 13, कंपोजिशन। नंबर 14, स्पेसक्राफ्ट। नंबर 15, पॉन्ड। Now you have completed our vocabulary words, right? Now let's begin meanings. Number 1, filtration. The process of filtering a liquid or gas. मतलब कोई भी process होती है, कोई भी liquid को filter करता है या तो फिर कोई भी gas को filter करता है, उस process को क्या बोलेंगे? Filtration process. क्या बोलेंगे आप लोग? Filtration process. हमारे घर में वाटर है, राइट? हमारे घर में फिल्टर भी होता है तो वो क्या करता है? वाटर को फिल्टर करता है। हम जो फूड में ऑयल का यूज करते हैं ना किड्स, वो भी फिल्टर होके ही आता है। फिर कोई भी गैस है, एलपीजी गैस है, सीएनजी गैस है, कोई भी गैस होता है उसको फिल्टर करने की प्रोसेस होती है, उसको क्या बोलेंगे? फिल्ट्रेशन। नंबर 2, सेडिमेंटेशन। द प्रोसेस ऑफ डिपोजिटिंग सेडिमेंट, मतलब कोई भी कचरा जो होता है वो नीचे बैठना स्टार्ट हो जाता है तो उसको क्या बोलेंगे? सेडिमेंटेशन। नाउ नंबर 3, फिल्टर। वो पहले वाला था फिल्ट्रेशन था, राइट? ये है फिल्टर। अ डिवाइस कंटेनिंग पेपर, सैंड, केमिकल्स एंड सो ऑन दैट अ लिक्विड और गैस इज पास्ड थ्रू इन ऑर्डर टू रिमूव एनी मटेरियल्स That are not wanted. मतलब कि कोई भी लिक्विड मटेरियल हो जिसमें कोई भी चीज होती है जो हमें नहीं चाहिए होती, उसको निकालना इम्प्योरिटीज जैसा, तो एक डिवाइस होती है जिसमें सैंड होता है, पेपर होता है, केमिकल्स होती है, ऐसे डिवाइस होती है जिससे हम कोई भी लिक्विड को या तो फिर कोई भी गैस को इजिली उसमें से उसकी इम्प्योरिटीज को हम निकाल सकते हैं। नाउ नंबर 4, क्लोरीनेशन। The process of adding chlorine in water to kill germs is called chlorination. मतलब कि पानी में हमें जर्म्स होते हैं उसको किल करने के लिए, पानी को साफ सुथरा रखने के लिए हम उसमें एक सब्सटेंस ऐड करते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? क्लोरीन बोलते हैं, राइट? जब भी वो पानी में डालते हैं उस प्रोसेस में, पानी में जर्म्स मर जाते हैं तो उस प्रोसेस को क्या बोलेंगे? क्लोरीनेशन। Now next, number 5, water filters. Water filters used to remove harmful material. मतलब water filters जो होते हैं उसका क्या काम रहता है? कि कोई भी water में harmful bacteria होता है उसको remove कर देता है। क्या कर देता है? Remove कर देता है, पानी को clean कर देता है, उसका क्या है? Water filters है। Clear kids? Here we completed our meanings also. Now let's read it once again. Number 1, filtration. The process of filtering a liquid or gas. Number 2, sedimentation. The process of depositing sediment. Number 3, filter. A device containing paper, sand, chemicals and so on
But a liquid or gas is passed through in order to remove any materials that are not wanted. Number 4. Chlorination. The process of adding chlorine in water to kill germs is called chlorination. Number 5. Water filters. Water filters used to remove harmful bacteria. Right? So in today's session, what we have learned? We have learned vocabulary words and meanings. Kids, in this chapter, air and water, I am going to explain you about atmosphere, air, properties of air, then importance of the atmosphere, then about water, then sources of water, water supports life, उसके ऊपर भी explain करूँगी, impurities कितनी होती है water में वो भी explain करूँगी, फिर है रिमूविंग इनसॉल्युबल इम्प्योरिटीज की इनसॉल्युबल इम्प्योरिटीज को कैसे निकाला जाता है फिर सेडिमेंटेशन प्रोसेस भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी फिर इवापोरेशन प्रोसेस फिर डिस्टिलेशन प्रोसेस फिर आता है प्यूरिफिकेशन ऑफ ड्रिंकिंग वाटर तो हमारे घर पे पानी आता है ना वो एक बड़ी सी प्रोसेस को कंप्लीट करके प्यूरिफिकेशन प्रोसेस को कंप्लीट करके हमारे घर पे पानी आता है राइट वो प्रोसेस मैं आपको शो करूंगी फिर है प्यूरिफिकेशन ऑफ ड्रिंकिंग वाटर एट होम फिर हमारे घर पे प्यूरिफिकेशन कैसी होती है ड्रिंकिंग वाटर की वो मैं इस चैप्टर में आपको एक्सप्लेन करूंगी ओके किड्स सो किड्स इफ आई शेयर द पीडीएफ विद यू राइट जैसे दीदी ने लिखा है विद हेल्प ऑफ स्केल बिल्कुल हेडिंग चैप्टर का विद गुड हैंड राइटिंग तो बिल्कुल वैसे आपको सेम आपकी सीडब्ल्यू में कॉपी कर लेना है सो किड्स इफ यू लाइक माई वीडियो लाइक इट एंड टिल नेक्स्ट सेशन किड्स बाय